ये देखें एक राइड आ गई है। मेरे ख्याल से जिधर मैं खड़ा हुआ था ना वहाँ पे सिग्नल नेट के नहीं आ रहे थे, इसलिए राइड नहीं मिल रही थी। अब मैं जिधर से हिला हूँ वहाँ पे ही राइड मिली है। फिर वापस जाना पड़ेगा उधर ही। तो चले यहाँ से खाना खाते हैं। बिलाल भाई को भी यहाँ पे कॉल की है, वो भी थोड़ी देर में आ जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू द चैनल। दिस इज़ मी आज़म सिराज, बाइक राइडर। तो दोस्तों ये हमारा पीछे बाइक खड़ा हुआ है। जिस तरह कि आपको पता है कि मैं इस्लामाबाद के अंदर बाइक चलाता हूँ। तो यार ये कल एक ना बाइक लेके आया था DJI का, रावलपिंडी से। तो मैंने सोचा इसकी जो ऑडियो क्वालिटी है ना वो भी चेक कर लेते हैं। तो अभी यहाँ पे आया था D12 में राइड लेके, कस्टमर को यहाँ पे ड्रॉप किया। तो मैंने सोचा ये थोड़ा सा इसका जो है ना हेलमेट के अंदर भी लगा के टेस्ट करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि ज़्यादातर ये जो माइक है ना ये मोटो व्लॉगिंग के अंदर यूज़ होता है। तो वैसे भी अगर आप हैकिंग भी करते हैं तो उसके लिए आप वीडियो बनाते हैं, तो ये उसके लिए भी ठीक है। तो थोड़ा सा इसका टेस्ट करते हैं यार, क्योंकि मैं फ़र्स्ट टाइम ये लेके आया हूँ। अब मुझे ये पता नहीं है कि मेरी ऑडियो क्वालिटी किस तरह से आ रही है, अच्छी आ रही है या बुरी आ रही है, वो आपने ज़रूर से कमेंट करके बताना है। तो बाइक पे अपनी राइड करते हैं और कुछ कस्टमर जो अपना मिलता है उसको भी लेके फिर पिक और ड्रॉप जो करना होता है वो करते हैं। तो साथ ही साथ आपको थोड़ा सा मोटो व्लॉग भी दिखाते हैं। तो आए चलें राइड करते हैं फिर। ये आ चुके हैं डबल रोड के ऊपर। यहाँ से ये सेक्टर जो है ना ये ख़त्म हो रहा है D12 का। फिर थोड़ा सा आगे जाएंगे तो वहाँ पे E11 का सेक्टर शुरू हो जाएगा। यहाँ पे आते सारी राइडें आना स्टार्ट हो गई हैं। ये देखें एक राइड आ गई है। मेरे ख्याल से जिधर मैं खड़ा हुआ था ना वहाँ पे सिग्नल नेट के नहीं आ रहे थे, इसलिए राइड नहीं मिल रही थी। अब मैं जिधर से हिला हूँ वहाँ पे ही राइड मिली है। फिर वापस जाना पड़ेगा उधर ही। तो चलते हैं वापस चलने। अब इस तरफ से जाते हैं, पहले उस तरफ से आए हैं, आप इस तरफ से चलते हैं। जल्दी जल्दी अपने कस्टमर को पिक करके लेके जाना है जी F11 3। तो F11 3 में पहुंचते हैं, फिर जाके अपनी वीडियो को चेक करेंगे किस तरह से ऑडियो क्वालिटी आ रही है। बाइक को ज़रा स्पीड लगाते हैं ना। स्पीड क्या लगानी है, फिर आगे मोड़ आ गया है। यहाँ से हमने लेफ्ट होना है। अब इस गली के बिल्कुल हमने एंड पे जाना है। साइकिल वाले भैया तो हमें भी रास्ता देना भैया। आज ठंड नहीं है, वैसे तो ठंड का मौसम है, पता नहीं क्या मसला है, आज ठंड नहीं इतनी महसूस हो रही। धूप पे खड़े होते हैं तो धूप जबना स्टार्ट हो जाती है। इधर है भाई, तो यहाँ से मैं गया था फिर वहाँ पे ही आ गया हूँ। अस्सलाम वालेकुम। ये 136 नंबर गली के पास खड़ा हूँ। ओके ओके। कोई मसला नहीं। लें जी, कस्टमर को पिक कर लिया है, अब चलते हैं F11।
जी अंदर। चलो जी, यहाँ पे ड्रॉप कर दिया है कस्टमर को। ये है F11 3 मार्केट है, नाम का नहीं पता, पता नहीं कौन सी मार्केट है। जी भाई अभी आ चुके हैं G10 में। यहाँ पे दस्तरखान लगता है, वहाँ से खाना खाना है भाई। तो अभी यहाँ पे थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा, फिर इंशाल्लाह यहाँ से खाना खाते हैं। बिलाल भाई को भी यहाँ पे कॉल की है, वो भी थोड़ी देर में आ जाएंगे। पहुँच गया जी लाहौर कलात के आगे। रज़ाइयाँ अब किधर पड़ी हैं? रज़ाइयाँ तो लाइयाँ हैं। वो रज़ाइयाँ तो लाई हैं जी। जी और अंदर किधर जाना है जी? अंदर हमारा काम ही नहीं है। इधर ले आओ, जो कुछ ले जाना है इधर ले आए ना सर। ये लेके जाना है? बस ये गली 55 में नंबर सेंड कर देता हूँ आगे। ठीक है कर दें, ये मुझे दे दें बल्कि। 100 रुपये ले लेना उनसे। ठीक है। इस तरह का पार्सल ठीक होता, बाहर से लिया, बाहर दे दिया गेट पे जाके। ये ऊपर जो जाने वाला होता है ना बिल्डिंग में, वो फिर बड़ा मसला होता है। बिल्डिंग में जाओ, ऊपर फ्लैट ढूंढो, ऑफिस ढूंढो, वहाँ से फिर वो बंदा ढूंढो, फलाने नाम का बंदा है, उससे लेके आना है, तो वो फिर बड़ा लंबा चक्कर होता है, उससे बचना ही चाहिए। अब ये इन्होंने राइड ही बुक करवाई थी, तो चलो उसकी मेहरबानी है, बाहर ही आके दे गया। वो तो अंदर ही बुला रहा था, अंदर जाता तो फिर काम हो जाता है। बाइक को बंदा छोड़े अपना सेटअप एक दफ़ा, वो फिर सारा उतारना पड़ता है बाइक से। सानू भी जान दो, मेहरबानी थोड़ी। एक एक करके आ रहे हो सारे, इकट्ठे ही आ जाओ तुसीं। ठीक है जान दो अगे वेख के। ये अब हम पहुंच चुके हैं G10 कॉलेज मोड़। ये लड़कियों का कॉलेज है और ये कॉलेज मोड़ है। कैसा लगा कॉलेज मोड़? ये कॉलेज मोड़ है, ये कॉलेज की गाड़ी खड़ी हुई है। वैसे तो ऊपर से जाना था, मैंने सोचा भाई इधर से शॉर्टकट लगा लेते हैं, यहाँ से ठीक है। चलिए ना, मुझे आगे राइड लगी हुई है, वो मैंने जाना फिर। 100 रुपये आपके। यार ये एक गली में मैं निकला हूँ, मैंने सोचा यार ये शॉर्टकट रास्ता है, लेकिन ये तो बहुत गंदी गली है यार, सारे जंप खड्डे ही हैं इसके अंदर। अब मेरे ख्याल से आगे जाकर पक्की हो गई है।
इस गली में मैं इसलिए आया था कि यार ये शॉर्टकट है, थोड़ा सा शॉर्ट निकल जाएंगे। वैसे तो आए सीधे रास्ते से, फिर ऊपर से घूम के आना पड़ता है। बाइक का यार थोड़ा सा ना काम करवाने वाला था, इसका चैन गिरारी सेट जो है ना वो बिल्कुल ना चेक चेक कर रहा है। मेरा ख्याल से उसके जो नेट होते हैं ना गिरारी सेट के वो लूज़ हो गए हैं, इसलिए बड़ा मसला कर रहा है। एक तो शोर भी कर रहा है, और दूसरे नंबर पे यार जिस तरह का मेरा काम है ना, मैं कह रहा था कहीं अल्लाह ना करे कहीं सफ़र में ऐसी जगह कोई होती है जहाँ पे बाइक मैकेनिक नहीं मिलता। अगर उस जगह पे ये ख़राब हो गया ना फिर बड़ा मसला है। मैंने कहा यार चलो थोड़ा सा टाइम निकाल के ना इसको करवा ही लेते हैं, काम तो होता ही रहता है। लेकिन ये काम हमारा ख़राब हो गया ना फिर मसला है, इसलिए यार आया हूँ इधर। हमारा मैकेनिक किधर है? ये है मैकेनिक। ऊपर चढ़ना है। ये लें जी, मैकेनिक की दुकान पे आ चुके हैं, ज़रा चेक। अच्छा जी, अभी यहाँ से बाइक का जो काम है ना वो कंप्लीट करवाया है, और बिल हमारा जो बना है वो भाई बना है 850 रुपये। तो ये उस्ताद जो है इन्होंने ये बिल बनाया हमारा 850 रुपये टोटल बिल बना है। तो बाइक जो है ना वो हमारा यहाँ पे खड़ा है। अब इसको ज़रा चला के चेक करेंगे कि आया कि ये बिल्कुल रेडी हो गया है या नहीं हुआ। यार एक दो ना और भी काम इसके रहते हैं, ये जो ना तार है ना वो टूटी हुई है, एक दो वो भी सही करवानी है। और ये इधर क्लच प्लेटों का जो बक्सा है ना ये खोल के इसकी थोड़ी सी सेटिंग करवाई है। तो क्लच भी ज़रा जो है ना वो हार्ड हुआ था, वो थोड़ा सा लूज़ करवाया है। ये थोड़ी सी गरारी सेट जो है ना ये खोल के बिल्कुल इन्होंने जो है ना वो सारा सेटअप इसका किया है। तो चला के अब चेक करते हैं, देखते हैं क्या रिस्पांस देता है। थी आप जब ये सूरज जो है ना वो अपने मंजिल की तरफ जा रहा है तो ठंड भी बढ़ना स्टार्ट हो गई है, इसी तरह ही साथ ही साथ ये आ चुके हैं जी हम द्रिगमोरी चौक। यहाँ से सीधा जाएं तो यही शालादिता रोड है, लेफ़्ट जाएं तो स्टेशन है गोल्डा स्टेशन, राइट जाएंगे तो गोल्डा दरबार पे हम जाएंगे। ठीक हो गया। तो ये अभी हम जिस तरफ जा रहे हैं ये जा रहा है आगे गोल्डा दरबार की तरफ रोड, और यहाँ से तकरीबन 1-1.5 किलोमीटर वो सामने नज़र आ रहा हो। यार इस तरफ ये चेक करें ना, जब इस रोड पे जब बंदा आता है ना इस तरह लगता है कि किस गांव में आ गया है। यहाँ पे ये गोबर वगैरह भैंसों का तो जो घर है ना वो भी इसी तरह के हैं जिस तरह के गांव में नहीं होते। ये सीनरी चेक करें आप, ये देखें ये हैं खेत, कितने खूबसूरत नज़र आ रहे हैं। वाह, इस तरफ भी हैं दोनों तरफ। अच्छा, कंक्रीट वाली जो रोड है ना
इसके कुछ जंप जो है ना वो कुछ ज़्यादा ही महसूस होते हैं, बाइक को बंदे को वक्कियाँ चीर कर रख देते हैं यार। बहुत हार्ड किस्म के जंप होते हैं इसके। ये देखे भाई, यहाँ से अब सारा व्यू नज़र आ रहा है पहाड़ों का। क्या कमाल कर रही है यार। चलें जी, आज की जो राइड है ना वो यहीं पे एंड करते हैं। राइड भी एंड करते हैं और व्लॉग का भी यहीं पे एंड करते हैं। इंशाल्लाह न्यू वीडियो में फिर मिलेंगे। कोई इतना ख़ास कंटेंट तो नहीं था आज का मेरा, लेकिन चलें कुछ ना कुछ आपको दिखाया है, तो उसके लिए आपने लाइक भी ज़रूर करना है। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना है। हो सके तो वीडियो शेयर भी कर दीजिएगा। तो मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।